السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. عزیز بچوں، ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے، اور یہاں پہ بہت سارے نام نظر آ رہے ہیں. فرحان خان ہیں، اور قطر سے دو شیر قطر سے نظر آ رہے ہیں، سعد اور ابراہیم ماشاءاللہ تیار بیٹھے ہیں، عبداللہ سدیس صاحب بیٹھے ہیں، اور دینی تعلیم فار کڈس بھائی نور الدین عمری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، شیخ صاحب کے صاحب زیادہ ہیں لگتا ہے، ماشاءاللہ. مرزا ابراہیم ارسلان بیگ ہیں، حفصہ ہیں، شارق ہیں، اور خالد ہیں، اور رئیس صاحب ہیں. تو آپ سب کا استقبال ہے بچوں، آپ سب کا استقبال ہے. اور پچھلے ہفتے جو ہم کلاس کیے تھے، ہم وہاں سے آگے چلیں گے، لیکن مختصر ہم آپ لوگوں کو بتاتے چلیں گے کہ پچھلے ہفتے ہم نے کیا پڑھا تھا. پچھلے ہفتے ہم نے پڑھے تھے اسلام کے میننگز کیا ہیں، اور اسلام کے پلرز کتنے ہیں، اور ایمان کے معنی کیا ہیں، ایمان کے کتنے پلرز ہیں. اور ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ من ربک کا، ما دینک کا، اور من نبیک کا، آپ کے نبی کون ہیں. لیکن نبی میں ہم لوگوں نے کافی تفصیل سے نہیں پڑھی تھی، تو آج ہم انشاءاللہ اس کو مختصر پڑھیں گے. لیکن قبل اس کے کہ ہم لوگ آگے چلے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا ریویژن کروا لیا جائے تو زیادہ اچھا رہے گا. تب تک بچے بھی آ جائیں گے، ابھی دو منٹ باقی ہے. اور میں آپ لوگوں کو ایک بات بتلاتا چلوں کہ ابھی جن لوگوں نے رجسٹریشن نہیں کیے ہیں، چیٹ جو آپ کا چیٹ ہے موبائل کا، اس میں میں نے پوری لنک ڈال دیا ہے. تو اگر آپ نے ابھی رجسٹریشن نہیں کیا ہے تو جا کر کے وہاں پہ کر دیجئے. اور اگر آپ کا ایک کلاس مس ہو گیا ہے، دو مس ہو گیا ہے، تو پھر آپ کو کوئی چنتا کی ضرورت نہیں ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو کتاب پی ڈی ایف بھی دیں گے، اور آپ اس میں پڑھ کر کے انشاءاللہ ایگزام دے لیں گے. سب سے اہم ہے، ایگزام سے زیادہ اہم ہے معلومات حاصل کرنا، اور وہ آپ لوگ ماشاءاللہ حاصل کریں گے. ہر سنڈے کو اور ہر ویڈنسڈے کو ہم لوگ ساتھ میں رہیں گے، ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ جو بھی ٹائم رہے گا ہمارے پاس. اور پھر بہت ساری باتیں انشاءاللہ سیکھ پائیں گے. اس کے بعد ہم آپ کا ایگزام لیں گے، اس کے بعد آپ 100 نمبر لائیں گے، اور 100 نمبر لانے کے بعد ہم آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیں گے، اور آپ ان خوش نصیبوں میں سے ہوں گے جو انعام جیتیں گے. ابھی انعام لیکن فکس نہیں ہوا ہے، ہم انعام فکس کریں گے، اور تاکہ آپ لوگوں کی ہمت افزائی ہو سکے. بڑوں سے زیادہ اہم آپ بچے ہمارے نزدیک ہیں، بڑے تو خیر ہیں لیکن بچے ہمارے نزدیک زیادہ اہم ہیں. اور انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے لیے پروگرام لاتے رہیں گے. بس آپ لوگ خود جڑیے، اور اپنے دوست احباب کو بھی جوڑیے، چاہے بچیاں ہوں یا بچے ہوں، سب لوگ آئیے کلاس میں، اور کاپی قلم لے کر کے بھی آئیں. کچھ چیز اچھی لگے تو اس کو لکھ لیا کریں میموری کے طور پہ، تاکہ آپ کے پاس محفوظ رہے. کیونکہ کہتے ہیں نا کہ کوئی چیز اب لکھ لیتے ہیں تو آپ کے پاس بہت دیر تک وہ باقی رہ جاتی ہے، تو اس کو لکھنے بھی کی کوشش کریں کہ لکھا کریں. چلیں سب سے پہلے ہم چلتے ہیں قطر، دولت و قطر چلتے ہیں سعد صاحب کے پاس، اور سعد صاحب کا مائک کھول ہی دیتے ہیں. سعد بھائی بالکل تیار بیٹھے ہیں جواب دینے کے لیے. ارے بھائی، چھوٹے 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 مالک، آپ بھی تو جواب دیا کرو. ابراہیم، ابھی آج ابراہیم جواب دیں گے. مسٹر ابراہیم، اوپن اور مائک. سعد، اوپن اور مائک. یس، ارے ابراہیم، ابراہیم کہاں ہیں آپ؟ چلو شاباش ابراہیم، آپ بتاؤ، آپ بھی تو تھے اس دن ساتھ میں نا؟ نہیں، وہی ابراہیم بھی تو ساتھ میں تھے نا اس دن، آپ دونوں ساتھ میں تھے نا. چلو ابراہیم کو میں ایک چھوٹا سا پیارا سا آسان سا سوال دے دیتا ہوں، ایک دم ایزی سوال دوں گا، آنکھ بند کر دینا اور جواب دے دینا، ٹھیک ہے ابراہیم؟ اوکے چلو، آپ بتاؤ کہ اسلام کے کتنے پلرس ہیں؟ ہاؤ مینی پلرس آف اسلام؟ 5. شیور؟ یس. پکا؟ یس. آخری جواب سوچ لو بھائی. یس. اشارہ نہیں چلے گا ساتھ، اشارہ نہیں کرو بھائی کو.
इशारा नहीं कर रहा। हाँ इब्राहिम बताओ, लास्ट काउंट करो, एक तीन पे लास्ट कर देना, एक दो सवा दो, टू एंड हाफ, 260, 270, 75, 80, 295, जल्दी करो। नहीं, आप सोच के बताओ कि कितने। यस इब्राहिम, जा रहा हूं बोलने, तीन, सिक्स या फाइव। अभी मैं और भी एक जगह जाऊंगा कंफर्म करवाने के लिए। आपका पांच, इस्लाम के पांच पिलर, पांच या छह, श्योर? चलो देखे भाई, इब्राहिम कह रहे हैं पांच, लेकिन मैं इसकी तायद के लिए कहीं और जाना चाहूंगा। यहाँ एक बच्चे ने हाथ उठाया हुआ, नाम उनका अब्दुल्ला सुदेश। अब्दुल्ला सुदेश, अब्दुल्ला सुदेश, माइक खोलिए अपना बेटा। इस्लाम के फाइव पिलर्स रहते हैं। हाँ नहीं, अभी हो गया आपका, आपका हो गया, आपका हो गया। अब्दुल्ला पांच। सुदेश माइक खोलिए। पक्का पांच पक्का? यानी कि इब्राहिम का जवाब सही है। इब्राहिम बहुत बहुत मुबारक हो कि आपने, आपका जवाब सही है, इस्लाम के पांच पिलर्स। तो आपको मैं क्या दे दूं? आपको मैं देता हूं ढेर सारी दुआएं कि आप बड़े हाफिज बन जाओ, बड़े मौलाना साहब बन जाओ और दीन की खिदमत करो। और एक अच्छी सी कॉफी पी लेना घर में बनवा के, आज बोल देना हम जीते हैं तो हमको एक कैपेचिनो चाहिए। कैपेचिनो आप क्या पीते हो? कैपेचिनो की मोका बारिद क्या पीते हैं? इब्राहिम माइक खोल लो जरा साहब, जबनर माइक। अरे इब्राहिम, आप कौन सी कॉफी पीते हैं, कैपेचिनो की मोका बारिद? इसको पता नहीं है ये दोनों क्या होता है। मैं इसको पता नहीं तो तुम बता दो ना। जानता हूँ, मैं कभी पढ़ा नहीं हूँ ये सब, कोई चलो बताया ठीक मुझे नहीं है। है, वो चाय चाय जैसे हम चाय पीते हैं ना, कॉफी होती है, कॉफी किस्में हैं, बड़े हो जाना तो पीना। अभी छोटे हो तो चाय पे इतफा मैं थोड़ा करो। सा पीता हूँ, क्या मैं पीते भी हो? चाय कड़क। हाँ चाय पी लिया करो। कड़क चाय पीते हो कि सादा चाय पीते हो? हाँ कड़क पिया करो, कड़क पीने से दिमाग का ताला खुल जाता है। जितनी कड़क चाय पियोगे ताला उतना जल्दी खुलेगा। ओके तो इस तरह से इस्लाम के हो गए पांच पिलर। चलें और आगे चलते हैं हम बच्चों के पास, और देख लें कि भाई थोड़ा सा रिवीजन कर दिया जाए ना, तब तो मजा आएगा। चलें, दूसरा सवाल है, ईमान, इस्लाम के बाद हम लोग पढ़े थे ईमान के पिलर्स। ईमान के कितने पिलर्स हैं, कौन बताएंगे? जो बढ़कर थाम ले मीना उसी का है, हाथ उठाएंगे हम आपके पास फौरन आ जाएंगे। चले फिर, रेहान आ गए हैं। रेहान माइक खोलो। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। कितने पिलर्स हैं इस्लाम के, ओ ईमान के? हाँ छह सिक्स की थ्री? सिक्स सिक्स गिना सकते हो आप? जी। नौ। पहला है अल्लाह के ऊपर ईमान लाना, दूसरा अल्लाह के फरिश्तों के ऊपर ईमान लाना, हाँ तीसरा अल्लाह के भेजे हुए किताबों के ऊपर ईमान लाना। मुमताज, ओके, फिर है अल्लाह के प्रॉफिट्स के ऊपर ईमान लाना, सारे प्रॉफिट्स के ऊपर ईमान लाना। हाँ और पांचवा है कयामत के दिन का ईमान लाना, मुमताज, बरोजर कयामत ईमान और लाना। लास्ट तकदीर के बुरे और भले। मुमताज, तकदीर के बुरे यानी आपकी जिंदगी में जो कुछ भी होगा उसको कभी बुरा भला नहीं कहना। समझो कि अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत यानी आप इसी आप उसको और थोड़ा सा आसान कर दो,
यानी किस्मत के ऊपर ईमान लाना, आपकी किस्मत में क्या अच्छा है बुरा है जो भी है सब अल्लाह ताला की तरफ से है, तो उसके ऊपर भी ईमान लाना। बहुत बहुत शुक्रिया रेहान अब्दुल करीम, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला बरकत दे और आपको नेक और सारे बनाए, बहुत अच्छे शाबाश। चले माइक आप लोग अपना बंद कर लें, रेहान माइक सारे लोग बंद कर लें। अब हम और आगे चलेंगे, इस्लाम के अरकान के बारे में पता कर लीजिएगा, इस्लाम के जो कितने अरकान हैं कौन बताएंगे, हाथ उठाएं, आप हाथ उठाएंगे हम आपके पास पहुंच जाएंगे पानी वानी लेकर के, पानी चाय कॉफी चॉकलेट जो भी चाहिए हम आपको दे देंगे, लेकिन दूर दूर से देंगे। चले यहाँ पे एक बच्ची हाथ उठा रही है, क्या नाम है बेटा आपका, नाम लिखा हुआ है शमशाद अहमद खान, आप माइक खोल लो अपना। चलो क्या नाम है आपका, सबिया खातून। सबिया कहाँ से हो बेटा, मुंबई। मुंबई कहाँ से, इंडिया। चलो शाबाश, आप बताओ कि इस्लाम के जो पांच पिलर्स हैं उनको आप गिनाओ, कौन से हैं। इस्लाम के पांच अरकान हैं। हाँ, कलमे तौहीद, ठीक है, नमाज कायम करना, ज़कात, हज, ज़कात और हज, रोजा नहीं रखेंगी। हाँ रोजा, हाँ रमजान के रोजे रखना, शाबाश। ये पांच अरकान सबीहा ने गिनाए हैं कि सबसे पहले शहादतें, इस बात की गवाही देना कि नहीं है कोई माबूद बरहक मगर अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, और दूसरा है नमाज कायम करना, तीसरा है जक़ात देना, चौथा है रमजान के रोजे रखना, पांचवा है हज करना। चलिए शाबाश। अच्छा यहाँ अब्दुर्रब इब्ने तबारक हुसैन साहब हैं, अब्दुर्रब आप मेरे साथ हैं, मिस्टर अब्दुर्रब, अस्सलाम वालेकुम। बेटा टाइम नहीं जाएगा, अब्दुर्रब आप बताओ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बार हज किया और कितनी बार उमरा किया है, अब्दुर्रब बताओ। चलिए यहां से जकरिया, जकरिया की तरफ से हाथ उठाया जा रहा है, बताओ जकरिया बेटा। एक बार क्या किया है, हज एक बार किया है, उमरा उम्रा नहीं नहीं किया, उम्रा किए एक बार, उम्रा किए और चलिए एक बार उम्रा किए हैं, एक बार हज किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और यहाँ देखे आप लोग जो है, मैं गुजारिश आप लोगों से ये कहूंगा कि जब आप लोग एंट्री किया करें तो बच्चों के नाम से एंट्री किया करें, वरना मैं बेटा बोल दिया करूंगा तो हो सकता है अब्बू रहे वो तो मुझसे बड़े हों तो मसला हो जाए, तो आप लोग जब भी एंट्री किया करें तो मेरी गुजारिश ये है कि बच्चों के नाम से एंट्री किया करें, जैसे मिसाल के तौर पर जो भी बच्चा है उसके नाम से एंट्री करें। जी यहाँ पे दीनी तालीम फॉर किड्स के एक साहबजादे बैठे हुए बच्चे हैं, क्या नाम है आपका बेटा, खोलो माइक। हंजला कहाँ से हो बेटा, हैदराबाद। ओ यार हैदराबाद तो बहुत अच्छी सिटी है भाई, खाना वाना खा लिए? Yes. अभी नहीं खाए शेख, अभी तो मगरिब हो रहे ना, कहाँ से खाएंगे, अभी नहीं खाए। पहली बार हंजला आप ये बताइए कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने कितना उम्रा किया है, बच्चे ने बताया एक हज किया, उम्रा कितना किया है, एक बार अपने अब्बू से पूछो। आज इन्होंने फर्स्ट टाइम जो है क्लास में अटेंड किया, माशाल्लाह। चले खैर है, अल्लाह के रसूल सल्लम ने एक हज और चार उम्रे किए, ठीक है, ओके। चलिए बच्चों अब हम आगे चलते हैं आज के दर्स में, और हम लोगों ने पढ़ लिया था कि आपका रब कौन है, अगर मैं सवाल पूछूंगा तो सारे लोगों का सवाल जवाब यही होगा कि हमारा रब अल्लाह तबारक व तआला है, जिसने जमीन को पैदा किया है, आसमान को पैदा किया है, हम सब को पैदा किया है, और हमारे और आपके लिए दुनिया और दुनिया की नेमतों को पैदा किया है। उसके बाद
हम पढ़े थे कि हमारा दीन कौन सा है। हम सारे लोग जानते हैं कि हमारा दीन कौन सा है। दीने हमारा दीन दीने इस्लाम है। कौन सा दीन है हमारा? दीने इस्लाम है और हम उसी को फॉलो करते हैं। अब उसके अलावा कोई भी दीन हम फॉलो नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे कि नबी कौन है। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि तुम्हारा नबी कौन है तो मेरे ख्याल से सबका जवाब एक ही होगा। सबका जवाब एक होगा। कौन जवाब देना चाहेंगे? यहाँ पे हैं, ये कौन से हैं? चाउस मोहम्मद, माइक खोलिए अपना। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से हो आप? कर्नाटका। मुमताज, आप बताओ कि तुम्हारा नबी कौन है? हमारा नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुमताज, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? मक्का में। मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, मक्का, ताइफ, रियाज। मक्का। मक्का। सोच के बताओ, जल्दी नहीं है कोई। मक्का मुकर्रमा। पक्का? पक्का। शाबाश। तो हम में सारे लोग जानते हैं कि हमारे नबी का क्या नाम है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों देखो, जैसा कि अभी बताया मोहम्मद ने कि हमारे रसूल जनाब अरबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम कहाँ पैदा हुए? मक्का में पैदा हुए। आप कब पैदा हुए? क्योंकि हम सारे लोग जब कहीं जाते हैं तो जब हम कोई फॉर्म फिलअप करते हैं तो जरूर वहां हमसे पूछा जाता है डेट ऑफ बर्थ क्या है आपका। हम सारे लोग, अभी मैं अगर सबसे पूछने लगूं तो सबको अपना डेट ऑफ बर्थ याद होगा। तो हमें हमारे नबी का भी डेट ऑफ बर्थ याद होना चाहिए कि हमारे नबी कब पैदा हुए। ठीक है, अभी आगे चल करके हम और आपको बताएंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डेट ऑफ बर्थ जानना जरूरी क्यों है। आप पूछेंगे कि जरूरी थोड़ी है कि डेट ऑफ बर्थ जाना जाए शेख साहब, बस हम अल्लाह के रसूल को फॉलो करते हैं ये हमारे लिए काफी है। नहीं, जरूरी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हर हर गोशे को जाना जाए, हर हर चीज को जाने हम कि अल्लाह के रसूल कब पैदा हुए, अल्लाह के रसूल ने अपनी जिंदगी कैसे गुजारी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनने से पहले कैसे थे, नबी बनने के बाद मक्का वालों ने आपके साथ क्या सलूक किया, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से मक्का वालों ने क्यों निकाल दिया, क्या सारी बातें थी। तो मैं आपको मुख्तसरन ये बताता चलूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वलादत हुई है, पैदाइश हुई है, वो उसके बारे में इख्तलाफ बहुत ज्यादा है। लेकिन जो एक्चुअल डेट है जिसको जो सही करार दिया गया है, जो सीरत निगारों ने या जो बड़े बड़े उलमाए किराम ने उसको सही कहा है, वो 9 रबीउल अव्वल है। कितने रबीउल अव्वल है? अंगुली उठा के बताओ आप लोग। 9 रबीउल अव्वल, 9 रबीउल अव्वल, यस 9 रबीउल अव्वल 571 ईस्वी मिलादी। और अभी इसमें सब में बड़ा इख्तलाफ है। कुछ लोग कहते हैं 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए हैं, कुछ लोग कहते हैं 9 रबीउल अव्वल को पैदा हुए हैं, कुछ लोग और तारीख जिक्र करते हैं। लेकिन जो सही बात है वो ये है कि 9 रबीउल अव्वल को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए हैं। एक बात मैं आप लोगों को और बता दूं कि जब जब आप अपनी जिंदगी में आज से ये तहिया कर लो कि जब भी आप मोहम्मद का नाम सुनेंगे, जब भी सुनेंगे आप, तो क्या बोलेंगे? मैं आप सारे लोगों से सुनना चाहता हूं। मैं आप सारे लोगों का माइक मैंने खोल दिया है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी है ना मोहम्मद। हाँ सुनो, जब भी आप लोग अपनी जिंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनेंगे तो क्या बोलेंगे? अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लम अला नबीयिना मोहम्मद। कम से कम आप बोलेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या बोलेंगे? भाई भाई बच्चों आप लोगों की आप सुनेंगे नाम तो आप बोलेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि मोहम्मद का नाम आए और आप दरूद नहीं भेज रहे हैं तो आप बहुत बड़े बखील हैं। बखील तो बखील नहीं बनना है हमको। ठीक है, चलिए अब
ये तय हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 रबीउल अव्वल को पैदा हुए हैं। दिन कौन सा था? सोमवार, मंडे को पैदा हुए हैं और सन 571 ईस्वी। आपकी वफात कब हुई है? 12 रबीउल अव्वल को। आपके बाद 12 रबीउल अव्वल को हुई है। तो इसलिए जब जो आप देखते हैं अपने इर्द गिर्द 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुन नबी मनाया जाता है, ईद मिलादुन नबी नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि जिस दिन ईद मनाते हैं उस दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुनिया छोड़ करके गए हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया छोड़ करके गए हैं, उस दिन तो हम ईद नहीं मना सकते हैं। और वैसे भी शरीयत के अंदर सिर्फ दो ईद हैं, ईद उल फित्र और ईद उल अजहा, इसके अलावा कोई ईद नहीं है। इसके अलावा जो भी ईदें मनाई जाती हैं वो क्या हैं? बिदात हैं, और बिदात के करीब हमें और आपको नहीं जाना चाहिए, क्योंकि बिदात करने वालों से ना अल्लाह तबारक व तआला खुश होते हैं और ना ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होंगे। बल्कि जो लोग बिदात करते हैं उनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर भगा दिया जाएगा, दूर भगा दिया जाएगा। तो हम सारे लोग यही कोशिश करें कि जब हम यहाँ से जाएं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से हौज़े कौसर पे जा करके पानी पी सके। लेकिन जो बिदाती होगा वो हौज़े कौसर पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पानी नहीं पी सकेगा। बहरहाल, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए, वहां पे आपने अपनी जिंदगी गुजारी। एक डिटेल हम आपको बताएंगे जब हम सीरत की क्लासें लेंगे तब, अभी सीरत की क्लास नहीं है। इसलिए आप इतना समझें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए और आपने वहां अपनी जिंदगी गुजारी। 40 साल जब आपने मुकम्मल कर लिए तो आपको रसूल बना करके भेजा गया, आपको मैसेंजर बना करके भेजा गया आपको। अच्छा, उससे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी नबी आते थे वो किसी खास जगह के लिए आते थे, किसी खास कौम के लिए आते थे, कोई खास जबान जो लैंग्वेज बोली जाती थी वहां पे उतारे जाते थे। लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब लोग बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी भी कहीं भी रहना, नाम सुनना अल्लाह के रसूल का तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर बोलना। तो वो लोग किसी खास कम्युनिटी के लिए भेजे जाते थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी खास कम्युनिटी के लिए नहीं भेजा गया है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी दुनिया के लिए रसूल बना करके भेजा गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह आराफ आयत नंबर 158 के अंदर इरशाद फरमा दिया, कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, ऐ नबी आप कह दीजिए कि लोगों मैं तुम सब की जाने अल्लाह का भेजा हुआ रसूल हूँ। और एक बात और आप समझो कि अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बहुत सारे अंबिया और रसूल आए हैं, लेकिन अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आ गए हैं तो फिर अब किसी नबी और रसूल के आने की इजाजत नहीं है, बल्कि आपके आने के बाद मुहर लगा दिया गया, यानी आप खातमुन नबीयीन हैं, आपके बाद कोई भी नबी और रसूल आने वाला नहीं है। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 40 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमुन नबीयीन, कि लोगो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं है, किसी के बाप नहीं, मगर वो अल्लाह के रसूल और खातमुन नबीयीन हैं। मंसबे नबूवत आपको उस वक्त मिला जब आपके ऊपर ये आयत नाजिल हुई। अगर मैं आपसे सवाल पूछूंगा एग्जाम में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी कौन सी आयत को नाजिल करके बनाया गया, एक सवाल आ सकता है आपके एग्जाम में, फिर मैं आपको 3 आयतें दूंगा। अब आपको उसमें चॉइस करना रहेगा, क्योंकि जितने भी सवालात आएंगे आपके एग्जाम में वो सब ऑप्शनल होंगे, ए बी सी डी भी हो सकता है, या कम से कम ए बी सी तो होगा ही होगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी कब बनाया गया? आपको नबी रमजान के महीने में बनाया गया। कौन सी आयत को उतार करके अल्लाह तबारक व तआला ने ये इंडिकेट किया और बताया कि अब आप एक आम इंसान नहीं रहे, बल्कि उस आम इंसान से उठा करके आपको रसूल बनाया जा रहा है, एक नबी बनाया जा रहा है। कौन सी आयत थी? सूरह फातिहा? नहीं। सूरह अल कद्र? नहीं, बल्कि सूरह अल अलक, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलक़ल इंसान मिन अलक,
इकरा व रब्बुक लकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लम अल इंसाना मा लम यअलम। ये सूरह अलक की पांच शुरुआती आयतें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी के ऊपर नाजिल किया और नबी बना दिया। उसके बाद जब अभी तो आप नबी बन गए, लेकिन अभी आपको कहा नहीं गया कि चलो कुछ करो। वो नबी बनने के बाद एक बड़ा वाकया, इंशाल्लाह हम सीरत की एक क्लास लेंगे आप लोगों की, जो भी पांच छह क्लासें होंगी उसमें आपको मुख्तसर तौर से बताएंगे कि अल्लाह के रसूल जब नबी बनाए गए तो उस वक्त सिचुएशन कैसी थी, आप घबराए हुए थे कि आप खुशी ब खुशी आए, वो सारी बातें आएंगी। लेकिन जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर यह आयत नाज़िल फरमाई गई, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर, जब यह आयत नाज़िल फरमाई गई सूरह मुद्दस्सिर आयत नंबर एक, तो अब आपको गोया कि ये कहा गया कि उठो और चलो अपने काम में लग जाओ। यानी आपको नबी बनाया गया है, तो नबी इसलिए बनाया गया है कि आप अब लोगों को ये जो शिर्क बिदआत कर रहे हैं उसे रोकिए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना काम किया और बखूबी किया और उसको खूब निभाया। ये और बात है कि इस मिशन में आपको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा, लोगों ने आपको मारा पीटा, मजनू पागल दीवाना कहा और आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए, लेकिन आप अपने इस मिशन से बाज नहीं आए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है बच्चों कि जब हम लोग बड़े हो रहे हैं तो हमें रास्ता कौन सा इख्तियार करना है? हमें रास्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार करना है। हमें किसी और के रास्ते पे नहीं जाना है, बल्कि हमें वही रास्ता इख्तियार करना है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। हमें किसी आम इंसान को नहीं फॉलो करना है, बल्कि हमारे लिए कुरान और हदीस ये दो किताबें बहुत ज्यादा अहम हैं और हमारी और आपकी जिंदगी को गुजारने की, जिंदगी गुजारने के लिए इसमें सब कुछ मौजूद है। कहीं बाहर नहीं जाना, आपको तजारत कैसे करनी है, आप एक अच्छे बिजनेसमैन कैसे बनेंगे इसके अंदर पाएंगे, आप एक अच्छे हकीम कैसे बन करके कौम की खिदमत कर सकते हैं इसके अंदर मौजूद है, आप एक अच्छे दानिशवर कैसे बन सकते हैं इसके अंदर मौजूद है, आप एक अच्छे बेहतरीन एडवाइजर कैसे बन सकते हैं इसके अंदर मौजूद है, आप एक बेहतरीन वकील कैसे बन सकते हैं, कानून की पेचीदगियों को समझ कैसे सकते हैं इसके अंदर मौजूद है, तो सारी चीजें इसके अंदर मौजूद हैं। हम कुरान और हदीस से हट करके अगर नहीं जाएंगे कहीं तो हम किसी के मोहताज नहीं होंगे। तो सारे बच्चे अब जो बैठे हैं हमारे सामने, 42 बच्चे हैं, अब इन बच्चों में से कोई बच्चा इंजीनियर बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, कोई कुछ बनेगा। आप सब लोग जब भी कहीं किसी फील्ड में जाना तो कुरान और हदीस पहले होनी चाहिए। और आपके जो कलीग होंगे, आपके जो दोस्त अहबाब होंगे, आप जो मिसाल के तौर पे किसी कंपनी में मैनेजर हैं तो उनके साथ आप अच्छा बर्ताव करना और वहां पे लोगों को भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करना, उनके साथ अच्छा बिहेव करना और जो कुछ पढ़ना उसको फॉलो करना। तो बहरहाल जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के हो गए तो आप पर सिलसिला हुआ, वही का नाजिल हुआ, वो जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कुरान लेकर के आए। और फिर जब आपको नबी बना दिया गया तो आपने अपने मिशन को जारी रखा, लोगों को बताते रहे कि एक अल्लाह ताला की पूजा करो। अगर इतने लोग बैठे हैं, अगर मैं अभी आप लोगों में से किसी एक का माइक खोल करके पूछूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें क्यों पैदा किया तो कौन जवाब देंगे? हाँ, अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया है बताओ भाई, अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया है? यहां पे हैं सलफी साहब। जी सलफी साहब, माइक खोलो अपना बेटा, शाबाश। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, कैसे हो? मैं ठीक हूँ शेख, अपना बताइएगा। ओहो, तो बहुत अजीम शख्सियत बैठी हुई है भाई। ओहो, आप तो बड़े आराम से बैठे हुए थे। आप ये बताइए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जितने भी अंबिया और रसूल आए हैं, लोगों को किस चीज की तरफ दावत देके गए? इस्लाम की तरफ दावत देकर गए हूँ और अल्लाह की इबादत के लिए। यानी अल्लाह तबारक, अगर मैं आपसे दूसरा सवाल पूछूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को क्यों पैदा किया तो आपका जवाब क्या होगा? अपनी इबादत के लिए अल्लाह ताला ने अपने बंदों को पैदा किया है। बंदे अगर दूसरे की इबादत करते तो अल्लाह उन्हें माफ करेगा कि नहीं माफ करेगा? नहीं माफ करेगा, अगर तौबा कर ली, सच्ची तौबा, तो अल्लाह ताला उनको माफ कर देगा। मुमताज,
यानी ये हैं भाई हमूद अताउर रहमान सईदी सलफी हैं साहब, माशाल्लाह बड़े तेज तर्रार भी हैं। ये तो अच्छा हुआ कि उन पर हमारी नजर पड़ गई और उन्होंने जवाब सही दिया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सब इंसान को क्यों पैदा किया। एक ही जवाब है, अपनी इबादत के लिए पैदा किया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उससे पहले जितने अंबिया और जितने रसूल आए हैं, सारे रसूलों की एक ही दावत थी कि तमाम जो ये माबूदों की आप पूजा करते हो उनको छोड़ो, सिर्फ एक माबूद की पूजा करो, उस माबूद की जिसने आपको पैदा किया है, जमीन व आसमान को पैदा किया है, शजर व हजर को पैदा किया है, और सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि आप उसकी इबादत करो। तो अब अल्लाह ताला को छोड़ करके आप गैरुल्लाह की इबादत करो तो बहुत नाइंसाफी होगी भाई। अगर आप अपने घर में खाना खाओ और दूसरे के घर का काम करो, अब्बू का काम ना करो, तो आपके अब्बू आपको क्या करेंगे, घर से निकाल ही देंगे, भगा देंगे। ठीक है, वो तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला कुछ नहीं बोलता, छूट दिया हुआ है, इबादत करो ना करो सबको दे रहा, रोजी दे रहा है। बहरहाल तो एक मकसद ये समझ में आ गया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को यही समझाते रहे, यानी इस तरह से कुल मिला करके अगर अल्लाह के रसूल की आपकी जिंदगी को डिवाइड करना चाहें तो आप डिवाइड कर दिए 40 साल पहले ऐसे नॉर्मल जिंदगी अल्लाह के रसूल ने गुजारी, लेकिन उस नॉर्मल जिंदगी में भी अल्लाह के रसूल सल्लम ने कोई गलती नहीं की, कोई गुनाह नहीं किया, कोई शिर्क नहीं किए, बिल्कुल न किसी बुराई के आप करीब गए, एकदम पाक साफ शफाफ जिंदगी आपने गुजारी। उसके बाद जब नबी बनाए गए तो नबी के बाद यानी नबी बनाने के बाद 13 साल तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के अंदर थे और लोगों को दावत देते रहे, लेकिन जब मक्का वाले नहीं माने, आपको परेशान करते रहे, आपको मारते पीटते रहे, गाली गलौज देते रहे, यहां तक कि लास्ट मोमेंट में मक्का वालों ने हद ही कर दी, हद ये माना करके कर दी कि उन लोगों ने आपकी बात को भी नहीं मानी और उसके ऊपर से उन लोगों ने आपको कत्ल करने की साजिश भी कर ली। तो जब ये मामला हो गया तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी से कहा कि ये मक्का वाले अब इस हद तक गिर गए हैं तो यहाँ पे रहना आपका मुनासिब नहीं है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी काम जो करते थे ना वो अपनी मर्जी से नहीं करते थे। आप लोग ये बात जरा समझ के रखिएगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर जो भी काम और जो भी ऑर्डिनेंस पास करते थे अल्लाह के रसूल, तो वो अपनी मर्जी से नहीं करते थे, बल्कि सारा सब कुछ वो अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए तरीके पर करते थे। जिब्राइल अमीन सलाम आते थे आपके पास पैगाम लेकर के और ये कह करके चले जाते थे कि ये हुक्म इलाही है, अब इसको आपको फॉलो करना और करवाना। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके चले गए, 13 साल तक यानी अल्लाह के रसूल मक्का में थे, उसके बाद आप हिजरत करके मदीना में गए और वहां आप 10 साल तक रहे, 10 साल तक आपने वहां जिंदगी गुजारी। तो कुल मिला जुला करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी हुई, मैं अपने अकलमंद बच्चों से पूछना चाहूंगा। मैंने बता दिया आप लोगों को 40, 13, 10, अब आप इसको प्लस कर लो अपने पास, माशाल्लाह आप लोगों के मैथ बड़े मजबूत होते हैं, अक्सर बच्चे इसमें इंग्लिश मीडियम के हैं। मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया को छोड़ करके गए, आपकी वफात हुई, तो उस वक्त आपकी एज क्या थी, कौन बताएंगे? हाथ उठाओ बच्चो। चले भाई, कतर से हाथ आया है जी। साथ खोलो, माइक खोलो। 63। शाबाश। तो जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया को छोड़ करके अपने खालिक हकीकी से जा मिले, उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र क्या थी? 63 थी। और एक बात मैं आपको और बता दूं, इसको आप लोग लिख लीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई तो आप 63 के थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफात हुई तो वो भी 63 के थे, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु तो भी वो 63 साल हुआ, तो उनकी सारी उम्र कितनी थी? 63। चलिए ये हो गया। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही दावत थी, यही दावत थी कि इन सारे माबूदों को छोड़ दो। आप सारे लोग जानते हैं, पढ़े होंगे कि जब
मदीना जब मक्का में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का आगाज किया तो मक्का में बहुत बुराई थी, बहुत ज्यादा बुराई थी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को उन चीजों से मना नहीं करने को कहा। मतलब वहां पे डकैतियां होती थी, चोरी होती थी, शराब पीते थे और बहुत बदकारियां करते थे मक्का वाले, लेकिन अल्लाह के रसूल को उनको उस चीज से मना करने का हक नहीं दिया गया, बल्कि ये कहा गया कि आप जा करके लोगों से ये कहो कि गैरुल्लाह की पूजा ना करें, यानी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करें। और अल्लाह के रसूल ने यही कहा और यही उन लोगों ने बर्दाश्त नहीं किया, यानी सब कुछ सही था उनके यहाँ, लेकिन ये उन लोगों ने बर्दाश्त नहीं किया। आपको मजनू, पागल, दीवाना, साहिब, पता नहीं क्या क्या कहा, मारा पीटा, यहाँ तक कत्ल करने की भी वो आ गई, लेकिन अल्लाह के रसूल अपने मिशन में लगे रहे। तो आप सारे लोग भी जब इस मैदान में आएंगे तो हो सकता है कि आपके साथ ये हादसा हो जाएगी, एक्सीडेंट हो जाए आपके साथ, तो अपने इस मिशन से आप लोग रुक मत जाइएगा, बल्कि आप ये समझिएगा कि आपकी जिम्मेदारी है और आप भी इस दीन के एक दाई हैं, एक फर्द हैं अकेले, लेकिन आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानशीन हैं, आपको भी ये मिशन लेकर के चलना है, ठीक है। तो सबसे पहले यह कि मेहनत से आप लोग पढ़िए, अपनी पढ़ाई कंप्लीट कीजिए, अपने मालूमात में इजाफा कीजिए, कुरान, हदीस और सीरत को बिल्कुल मुकम्मल तौर से पढ़िए, उसके बाद जब आप फील्ड में आएंगे तो भी आपको दावत का काम करना है, लोगों को भलाई का हुक्म देना है, लोगों को बुराई से रोकना है, और इन सबसे पहले अमल करना है। जैसे मिसाल के तौर पे नमाज पढ़ना है, सबसे पहले आपको नमाज पढ़नी है, उसके बाद आप लोगों को जाकर के दावत देने की नमाज पढ़े, ऐसा नहीं कि आप बोलेंगे नमाज पढ़े नमाज पढ़े नमाज ही ना पढ़े। तो सबसे पहले जिस भी मैदान में आप जाएंगे अमल करने के, तो सबसे पहले उसमें अमल करना है, फिर लोगों को दावत देनी है। चलिए अब एक सवाल मैं अगर आप लोगों से कहूं, कौन जवाब देंगे? सवाल बड़ा इजी रहेगा, ऐसे मैं पूछता हूं। चले यहाँ पे सुरैम साहब से बात कर ले, भाई सुरैम साहब का हक बनता है, शमाग वमाग लगा के आए हैं, फल फल लगा के आए हैं। सुरैम साहब आपकी आवाज को क्या हो गया? आपकी आवाज नहीं आ रही है। अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम, क्या हाल है शेख? बस अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप ये बताओ कि जब ये दुनिया की जो जिंदगी हम लोग जी रहे हैं, तो यहाँ पे आपने देखा कि बहुत सारे लोग हमारे बीच में आपके बीच में रहते हैं, लेकिन वो अचानक मौत हो जाती है, चले जाते हैं, तो क्या फिर आप एक जिंदगी और भी मिलेगी इसके बाद की? खत्म है कहानी और मेरी आखिरत की। हाँ मतलब इस दुनिया के बाद एक दूसरी जिंदगी आएगी, आखिरत की जिंदगी, मतलब ये है कि अभी सब लोग मर जाएंगे, उसके बाद दोबारा उठाए जाएंगे, यही तो? जी हाँ। मुमताज मुमताज, शाबाश। तो अभी जो हमको दोबारा जिंदगी मिलेगी उसके बारे में ये है हमारा अकीदा कि हमें उसके ऊपर ईमान लाना जरूरी है। हम ये नहीं बोलेंगे अरे कैसे हो सकता यार, अभी एक जिंदगी जी लिए फिर दोबारा कैसे होगा, ऐसा नहीं कह सकते हैं, बल्कि ये हमारा अकीदा है, हमारा ईमान है, और ईमान का एक पार्ट है अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर ईमान लाने का एक पार्ट ये भी है कि हम ये ईमान लाएं कि जिस तरीके से हम कुछ भी नहीं थे, हमारा कोई वजूद नहीं था, हमारा कोई नक्शा नहीं था, हमारा कोई सैंपल नहीं था, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें यूं पैदा कर दिया, तो अब हमारी तो बॉडी हो गई है ना, अब तो अल्लाह तबारक व तआला के लिए और भी आसान हो गया है पैदा करना। तो ये हमारा यकीन होना चाहिए कि ये दुनिया की जिंदगी जो हम जी रहे हैं, जब ये दुनिया खत्म हो जाएगी मुकम्मल तौर से, तो अल्लाह तबारक व तआला सारे इंसानों को दोबारा जिंदा करेगा, सारे इंसानों को लोगों को दोबारा जिंदा करेगा, और सबका हिसाब व किताब होगा, जो इस दुनिया के अंदर हम और आप सारे लोग कर रहे हैं, सारा हिसाब व किताब हमारा और आपका होगा। अब अल्लाह तबारक व तआला अपनी मर्जी से जिसको चाहे माफ कर देगा, जिसको चाहे सजा और पनिश देगा, लेकिन जो लोग मुशरिक होंगे, लेकिन जो लोग शिर्क किए होंगे, अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को माफ नहीं करेगा बगैर तौबा के। शिर्क का मतलब ये होता है, मैंने पिछले क्लास में बताया था कि मतलब पार्टनर ठहराना,
जैसे कि मिसाल के तौर पे आपने कोई कंपनी खोली या आपने कोई काम करना शुरू किया, एक तो आप अकेले कर रहे हैं तो उस कंपनी के आप अकेले मालिक, लेकिन अगर आपने कोई शेयर निकाल दिया तो उसमें जितने शेयर होल्डर्स होते हैं सब आपके पार्टनर बन जाते हैं। या कोई काम आपने किया और चार पांच लोग मिलके कर रहे हैं तो उसमें सब पार्टनर हैं। तो ये जो दुनिया का निजाम और सिस्टम है, इसको अल्लाह ताला अकेले बनाया है और अकेले चला रहा है, तो इबादत भी सिर्फ उसी की होनी चाहिए। तो उसके अलावा अगर आप किसी और की इबादत कर रहे हैं तो ये हो गया शिर्क करना अल्लाह तबारक व तआला के साथ। अच्छा, जो लोग इसका इनकार करते हैं कि नहीं नहीं दोबारा जिंदगी नहीं मिलेगी, कुछ लोग कहते हैं ना जिसका लेना कभी ना देना, फिक्का फिर इस दुनिया में आना, ऐसा बोलते हैं लोग। बोले नहीं नहीं वो कौन देखा है, वहां कौन जिंदा होता है, सब ख्याल वाली बातें हैं, सब तसव्वुर वाली बातें हैं, सब कुछ भी नहीं होता है। ये लोग जो कहते हैं ये लोग हमेशा हमेशा जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि ये इस चीज का इनकार कर रहे हैं, इस चीज का वो इनकार कर रहे हैं। चलिए ठीक है, अब हम लोग थोड़ा सा और भी आगे चलते हैं। किताबें हम आपको भेजेंगे, आप लोग किताब पढ़ लीजिएगा, मुकम्मल तौर से जो किताब पढ़ी जाएगी। मैं सरसरी तौर से आपको लेकर के चल रहा हूं ताकि जब आप किताब पढ़े तो आपको थोड़ी सी आसानी हो। अल्लाह ने हमको क्यों पैदा किया है, जवाब सारे लोग जानते हैं। अभी हम जवाब दे करके गए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इबादत इस तरह से करना है कि सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करनी है, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक और साझी नहीं ठहराना है। ठीक है भाई, अल्लाह ताला का हक बंदों पर क्या है? अगर मैं आपसे सवाल करूं कि अल्लाह ताला का हक बंदों के ऊपर क्या है तो कौन जवाब देंगे? यहाँ पे सुदेश जवाब देना चाहिए। जी बताओ क्या हक है अल्लाह ताला का बंदों के ऊपर? माइक खोलो, माइक खोलो बेटा। हाँ शाबाश, बोलो। इबादत का। अहसंत मुमताज। अल्लाह ताला का हक बंदों पर यह है कि उसकी इबादत करें, यही हक है, ये वाजिब है बंदों के ऊपर। और इबादत करने के साथ साथ एक और चीज करना है, इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक और साझी ना ठहराएं। सिर्फ इबादत करना काफी नहीं है, आप इबादत करो और अपने आप को शिर्क से बचाओ। जैसे मिसाल के तौर पर आप नमाज पढ़ रहे हो तो आप मजार पे मत जाओ, आप नमाज पढ़ रहे हो तो आप जो है गैरुल्लाह के सामने सजदा ना करो, आप नमाज पढ़ रहे हो तो दुआ अल्लाह ताला से ही मांगो, आप नमाज पढ़ रहे हो तो मदद अल्लाह तबारक व तआला से ही मांगो। पिछले हफ्ते यानी वेडनेसडे को ये बात आई थी कि कौन कौन सी चीजें हम बंदों से मांग सकते हैं, कौन कौन सी नहीं मांग सकते हैं। तो वो चीजें जो अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों के हाथ में दे दी है, वो शक्ति उसके पास है, तो आप उसको बंदों से मांग सकते हैं। लेकिन वो चीजें जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हाथ में रखी हुई है आप बंदों से वो चीज नहीं मांग सकते। जैसे मिसाल के तौर पर है औलाद, औलाद अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखा हुआ, जिसको चाहता लड़का देता है, जिसको चाहता लड़की देता है, जिसको चाहता लड़का लड़की सब कुछ देता है। तो अब आपको औलाद अल्लाह ताला से ही मांगना है। तो सुदैस साहब ने बात सही बताई है कि अल्लाह ताला का हक बंदों पर यह है कि वो उसकी इबादत करें, और हम सारे लोग अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमें गैरुल्लाह को अल्लाह ताला के साथ शरीक भी नहीं करना चाहिए। अच्छा, इबादत किसे कहते हैं? इबादत की तो का डिफिनेशन क्या है, इबादत किसे कहते हैं? पिछले हफ्ते मैंने बताया था आप लोगों को, चले पूछ लेते हैं आप लोगों से, इबादत का डिफिनेशन क्या है, कौन बताएंगे बच्चों? चले यहाँ रेहान बता रहे। जी रेहान बताओ, माइक खोलो। जी बताइए इबादत का डिफिनेशन क्या है आपकी नजर? जिस चीज को अल्लाह पसंद करता है। अहसन, इबादत हर उस चीज का नाम है जिसको अल्लाह ताला पसंद करता है, यही इबादत है। जिक्र अस्कार अल्लाह ताला पसंद करता है, दूसरों के लिए नहीं कर सकते हैं। सजदा अल्लाह ताला को पसंद है, रुकू सुजूद अल्लाह ताला के लिए पसंद है, अल्लाह पसंद करता है, नजर नियाज अल्लाह ताला पसंद करता है। तो अल्लामा शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमतुल्लाह ने कहा कि अल इबादा इस्मुन जामिउन लिकुल्लि मा युहिब्बुहु अल्लाह व यरदा मिन अल अक़वाल व अल अफ़आल अज़ाहिरा वल बातिन। इबादत हर उस चीज का नाम है जिसको अल्लाह ताला पसंद करता है, चाहे वो ज़ाहिरी हो या बातिनी हो। तो देखो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अनआम के अंदर इरशाद फरमाया है कि कुल इन्ना सलाती व नुसुखी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
है ना, कितनी बड़ी बात है कि उसमें है कि ऐ नबी आप कह दीजिए मेरी नमाज, मेरे तमाम किस्म की जो इबादतें हैं सब, मेरा जीना मेरा मरना सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। और एक हदीस है, हदीस कुदसी है कि मा तकर्रबा इलैया अब्दी बिशैइन अहब्बु इलैया मिम्मा अफ्तरस्तुहु अलैहि, मेरी कुर्बत के लिए बंदा जो भी अमल करता है उनमें से फराइज मुझे ज्यादा पसंद है। तो ये इबादतें हैं जो हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश करते हैं, उसमें वो चीजें होती हैं जो फर्ज भी हैं और वो चीजें भी हैं जो नफिल हैं। लेकिन जब फर्ज आप अल्लाह ताला के सामने पेश करते हो तो अल्लाह ताला उससे ज्यादा खुश होता है, क्योंकि वो अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ऊपर फर्ज किया है और वो आपके ऊपर वाजिब है करना। तो ये हो गया कि इबादत अल्लाह ताला के लिए तमाम किस्म की इबादत है। अब अभी इबादत की किस्में आएंगी, काइंड्स ऑफ इबादत, तो बहुत सारी किस्में हैं इबादत की। वो कह लीजिए कि बहुत सारी इबादतें हैं, जैसे कि दुआ है, आप लोग जानते हैं कि दुआ क्या है, इबादत है। जैसे कि अल्लाह ताला को भरोसा करना है, जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला से खौफ खाना है, जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए सजदा करना है, जैसे कि तवाफ करना है, जैसे कि कसम खानी है, या इसके अलावा नज़रुल नियाज़ है, सारी चीजें क्या है, ये सब कुछ इबादत है। अच्छा, मैं अगर सवाल करूं, एक सवाल बड़ा इजी और बड़ा सिंपल है, बहुत इजी है और बहुत सिंपल है, तो जवाब कौन देंगे? मैं जरा आप लोगों के हाथ देखना चाहूंगा। और बच्चों तो तुम लोग पार्टिसिपेट करो यार, मुझे मजा नहीं आ रहा पढ़ाने में। जब तक आप लोग हमारा साथ नहीं दोगे तो हम कैसे पढ़ाएंगे आप लोगों को? हम तो लेक्चर देने तो नहीं ना आए हैं यहाँ पे, हम लेक्चर देते चले जाए और आप सुन लें उसके बाद हम फिनिश करके चले जाए। अच्छा चलो, मैं आप लोगों को एक चुटकुला सुनाता हूँ, देखता हूँ कौन इंटेलिजेंट। 100 रुपए का इनाम है उसके ऊपर, 100 रुपए का इनाम है। मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ, देखता हूँ कि किसका दिमाग तेज चलता है, ठीक है? तो फिर मैं उसको 100 रुपए का इनाम दिलाऊंगा दारू खैर फाउंडेशन से। रेडी रेडी, चलो आप समझो कि आप लोग मुझे सुनो, बहुत गौर से सुनो, और फिर मैं खिड़की खोलूंगा तो जो हाथ उठाना चाहेंगे उठाएंगे, फिर लक कौन पाता है उसको, कौन जवाब देता है। मैं ये वाक्य आप लोगों को इसलिए सुनाने जा रहा हूँ ताकि आप लोगों का मैं दिमाग चेक कर सकूँ, दिमाग आप लोगों का डिम हो गया है कि बराबर सही चल रहा है, अभी कैप्चरिंग पावर है कि नहीं है। तो समझ लीजिए कि ये एक गाड़ी इधर से आ रही है, मुझे देखिए आप लोग, एक गाड़ी राइट से आ रही है, एक गाड़ी लेफ्ट से आ रही है, लेकिन जो गाड़ी राइट से आ रही बड़ी गाड़ी है, समझो आपकी ट्रक है, 10-13 ट्रक है, और जो लेफ्ट से आ रही है वो छोटी सी गाड़ी है, आप सपोज करो कि स्विफ्ट डिजायर है, छोटी गाड़ी है जिसमें 3-4 लोग 5 लोग बैठ सकते हैं, और ये बड़ी गाड़ी है। अब दोनों गाड़ी आई और अचानक उनका एक्सीडेंट हो गया, आप लोग मुझे गौर से सुनिएगा, उसका अचानक से एक्सीडेंट हो जाता है और ये ट्रक उसकी मारुति के ऊपर चढ़ गई और मारुति का पूरा थिया पाचा हो गया, टोटल लॉस हो गई मारुति, उसके बैटरी के तार गायब हो गए, अब इधर उधर पड़े हुए हैं, पुलिस वाले आ गए, एम्बुलेंस वाले आ गए, फायर ब्रिगेड वाले आ गए और इंश्योरेंस वाले आ गए। लेकिन वहां पे एक मसला हो रहा है और वहां पे एक अजूबा हो रहा है। अजूबा ये हो रहा है कि जो छोटी गाड़ी है उसका तार भी कटा हुआ है, लेकिन उसकी लाइट जल रही है, ऐसे जल रही है, बुझ रही है, बंद हो रही है, बुझ रही है, बंद हो रही है। सब बड़े परेशान है, पुलिस वाले परेशान है कि बैटरी इसकी अलग है और इसकी लाइट बुझ रहे हैं, बंद हो रहे हैं, मामला क्या है, सब परेशान है, पता नहीं क्या हो रहा है यहाँ पे। तो कौन इसको हल कर सकता है? आप कैसे मतलब हल करोगे कि जो सिंपल है, सब परेशान है, पुलिस परेशान, फायर ब्रिगेड वाले परेशान, और इसाफ वाले परेशान है, और डॉक्टर की टीम परेशान है, और पुलिस वाले परेशान है, लोग बड़े परेशान है, गाड़ी का लाइट बुझ रहा है, बंद रहा, बुझ हो रहा है, बंद रहा, बुझ रहा है, बंद हो रहा है, तो कैसे? आप लोग सोचो, मतलब वहां बड़े बड़े लोग भी परेशान हैं। हाँ, कहाँ भाई आप लोग, कौन बताएंगे? 100 रुपए का इनाम है दारुखैर फाउंडेशन से। अनस साहब हमारे साथ हैं, अनस खान आप जो है इन बच्चों को 100 रुपए का इनाम भिजवाना, आपकी जिम्मेदारी भाई। कौन जवाब देंगे भाई?
फिर से बताऊं यार, टाइम जाया हो जाएगा मेरा, इसलिए मैं दोबारा नहीं कहना चाहूंगा। अभी एक अंगुली यहाँ जियाउल हक साहब की तरफ से एक अंगुली उठी है, और यहाँ पे मोहम्मद जुहैर कौन ये खोले हैं, और कोई, सिर्फ दो अंगुली उठी, तीन हमना सल्फी ये हमूद है, सिर्फ तीन लोग समझे बस। चलिए पूछ ही लेता हूँ। जी जी, कौन और कौन से उठाए थे? जियाउल हक ने पहले अंगुली उठाई थी। जी चलो बताओ जियाउल हक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे हुआ ये हादसा, इतना बड़ा हादसा हो गया, आपको समझ में आ गया? आपने तार बोले तो वायर नहीं। नहीं यार, तार और वायर सब हटा पिटा हुआ है, फिर भी लाइट बुझ रही है, बंद हो रही है, बुझ रही है, बंद हो रही है। बैटरी, बैटरी से हुआ मा? नहीं नहीं, बैटरी भी फट चुकी है, ब्लास्ट हो गई बैटरी। अल्लाह का करिश्मा नहीं था? हाँ जी, अल्लाह अल्लाह का करिश्मा, अल्लाह का करिश्मा, बहुत अच्छे जवाब, आपका गलत है भाई। चले यहाँ पे गौस मोहम्मद, माइक खोलो अपना गौस, बताओ। आपने कहा लाइट बुझ रही है, लाइट बंद हो रही, आपने हाँ। नहीं कहा लाइट ओपन हो रही, यानी दोनों एक है, मतलब बुझना और बंद होना दोनों एक है आपके हिसाब से? यस। यानी कोई बड़ा मसला नहीं हुआ है, बुझना और बंद होना एक ही बात है? नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, आपने नहीं कहा ओपन हो रहे, नहीं कहा आपने लाइट बुझ रही है, बंद हो रही, तो दोनों एक ही माना अदा करता, जैसे कहा जाए कि क्लोज कर दो, बंद कर दो, तो बात एक ही हो गया, तो आपके हिसाब से कोई मसला है नहीं, सेम है दोनों, बुझना और बंद होना। आप कहाँ के हैं? आपका जवाब सही है, आप कहाँ के हैं? कर्नाटका। तो आप तक 100 रुपया कैसे पहुंचेगा बताओ? हाँ, दुआ दीजिए। क्या कर दूं? दुआ दुआ दीजिए। नहीं, आप दारुल खैर फाउंडेशन को डोनेट कर दो 100 रुपया। हाँ यार, हम दुआ तो खैर आपको दे ही रहे हैं, हम दुआ तो खैर आपको दे रहे हैं, लेकिन अगर आप ना बैंक डिटेल आप मुझे देंगे तो हम पहुंचवा देंगे, लेकिन अगर आप चाहें तो डोनेट भी कर सकते हैं दारुल खैर फाउंडेशन को, आपकी मर्जी। बताओ क्या करना है, बताओ बॉस। डोनेट करते दुआ कीजिए बस। चलो शाबाश मुमताज, अच्छी बात है, इसका मतलब कि आप लोगों का अटेंशन बरकरार है। चलिए अब इबादत की किस्में आप जान गए कि बहुत तरह की इबादतें हैं, और सारी इबादतें अल्लाह ताला के लिए होनी चाहिए। अच्छा, अब हम इबादत करेंगे कैसे, एक बहुत बड़ा मसाला है कि हम इबादत कैसे करेंगे, किसको देख करके करेंगे, किसको फॉलो करेंगे, एक बहुत बड़ा मसला है। सवाल है कि हम इबादत कैसे करेंगे, उसका जवाब कौन बताएंगे? मैं आम लोगों से जवाब ढूंढना चाहता हूं, आप ही लोगों में से, कि हमें इबादत कैसे करनी है। अगर आप बताएंगे तो ठीक है, नहीं बताएंगे तो मैं बताऊंगा। यहाँ पे हैं अब्दुल्ला खान, अब्दुल्ला खान साहब अपना माइक खोल दीजिए। अब्दुल्ला खान बताओ कि इबादत हम कैसे करेंगे बेटा? इबादत हम अल्लाह की करते हैं। नहीं, करते तो अल्लाह की है, लेकिन हम कैसे करेंगे इबादत, मतलब कि वो अल्लाह ताला इबादत कबूल कर ले। और दिल से करते हैं, पक्के इरादे से करते हैं। ठीक है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन आप किसको देख करके करोगे कि आपकी इबादत बिल्कुल सही रहे? किसको देख के करेंगे, किसी इंसान को देख के करेंगे कि और कहां उसको सीखेंगे, कैसे करेंगे इबादत? प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एकदम जवाब आपका सही है कि हम जो भी इबादत करेंगे, सही है, हम जो भी इबादत करेंगे वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख करके करेंगे। और वो कैसे देखेंगे? किताबों के अंदर मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी, फरमाया सल्लु कमा रायतुम के जरिए से। हाँ, उनके हदीसों के जरिए से। अहसन, उनके हदीसों के जरिए से, यानी गोया के हदीसें ऐसी हैं वो हमें बता रही हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे नमाज पढ़ी है, ऐसे रोजे रखे हैं, ऐसे आपने हज किया है, ऐसे आपने जकात दिया है, ऐसे आपने सदका खैरात किया है। तो टोटली
हम जो भी जिंदगी गुजारेंगे, चाहे वो दुनिया की जिंदगी हो या हम अगर चाहे कोई आदत हमारे हैं या कोई जो इबादत, मोस्टली जो इबादत हमारे हैं वो हम वैसे ही करेंगे जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत की है, और उसके अंदर किसी को हम फॉलो नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही हम फॉलो करेंगे। बहुत अच्छे, शाबाश या खान साहब। खान साहब कहाँ से आप? सऊदी में खोवर से हो। अरे यार तो पड़ोसी हो यार, मुलाकात मुलाकात करो जी इंशाल्लाह। मुलाकात करो, या तो हमें हमारे घर आ जाओ या हम आपके घर आ जाए, या तो आप मेरी दावत कबूल कर लें या मेरी दावत तो मुझको दावत दे दें। बहुत शुक्रिया यार, बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने जवाब दिया है कि हम जो भी इबादत करेंगे वो हमारी सारी इबादतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के आयन मुताबिक होनी चाहिए, तब कहीं जाकर के अल्लाह तबारक व तआला हमारी इबादत को कबूल फरमाएगा। कैसे आप कहोगे, कैसे शेख साहब ऐसी बातें कर रहे हैं? देखो सूरह मोहम्मद आयत नंबर 33, सूरह मोहम्मद आयत नंबर 33 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुबतलू आमालकुम, वला कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और अपने अमलों को बर्बाद ना कर लो, यानी आप अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करें और अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह तबारक व तआला की इताअत के बरखिलाफ आप कोई काम करोगे तो आपका सारा अमल बर्बाद हो जाएगा और यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ थकना होगा। तो इसलिए जो भी आप इबादत अपनी जिंदगी में करिएगा उसको पहले मालूम कर लेगा कि ये इबादत सही कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, क्योंकि देखो हम जब दुनिया की जिंदगी में कोई काम करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको एक शूज खरीदना है तो आप सोचते हो कि कौन सा शूज खरीदा जाए, एडिडास का खरीदा जाए कि नाइक का खरीदा जाए कि रिबॉक का खरीदा जाए कि वुडलैंड का लिया जाए, तो आप पहले उसको सर्च करते हो, पहले आप नेट पे जाते हो तो फिर दोस्तों से पूछते हो कि यार तू जो शूज पहनना तो अच्छा है कैसा है, एडिडास का ले लो कि नाइक का ले लो। तो ये दुनिया के मामलात में तो हम बड़े तेज हैं, एक जूता लेने के चक्कर में हम चार जगह का चक्कर लगाते हैं फिर जाकर के लेते हैं। तो इसी तरीके से जब आप दीन के मामलात को पता करें तो जरूर आप एक आलिम और दो आलिम जिनको आप ऑथेंटिक समझते हो उनके पास अपने मसले को रखिए और उनसे पूछिए और उनसे दलीलें लीजिए कि शेख साहब ये मसला है आप मुझे बताएं कि हमें ये काम कैसे करनी है, ठीक है शबाब। और एक हदीस बहुत बहुत अहम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो हदीस आप देखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन अमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्द, एकदम क्लियर कट है ये, एकदम क्लियर कट है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिस किसी ने ऐसा काम किया जिसका हमने हुक्म नहीं दिया है तो वो अमल क्या होगा, रिजेक्टेड है। फॉर एग्जाम्पल ये है कि जैसे मिसाल के तौर पे ईद हमारे यहाँ दो ही है, ठीक है, अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने के चक्कर में आप ईद मिलादुन नबी मनाने लगे कि वो जो तो अल्लाह के रसूल आज पैदा हुए थे तो हम खुशी मना रहे हैं, तो भाई आपसे पहले तो सहाबे कराम भी है ना, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और ढेर सारे सहाबे कराम है, उन्होंने तो नहीं मनाई, तो फिर आपको इतना क्या सूझा कि आप मनाने चल गए, तो ये क्या है, बिदात है। आप कितना पैसा खर्चा कर दीजिए, कितना टाइम लगा दीजिए, दिन रात आप जाकर के मस्जिद में बैठे रहे, लेकिन जो इबादत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है उस इबादत की कोई वैल्यू शरीयत के अंदर नहीं है, रिजेक्टेड, ना काबिले कबूल है। तो दो चीजें बड़ी अहम है। और एक सवाल मैं पूछता हूँ आप लोगों को, इबादत कैसे करेंगे, ये हो गया कि इबादत हम वैसे करेंगे जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने सीखा है, जैसे कि हदीसों के अंदर कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। एक सवाल और मैं आप लोगों से करना चाहता हूँ, सवाल ये है कि जो भी हम इबादत करते हैं ना, आप ये बताओ कि वो इबादत अल्लाह तबारक व तआला कबूल कब करेगा, ये एक बड़ा अहम सवाल है। जो इबादत हम और आप सारे लोग करते हो वो इबादत अल्लाह तआला कैसे कबूल करेगा, मतलब क्या कंडीशन उसके अंदर पाई जानी चाहिए तब ये पता हो जाए कि हाँ अल्लाह ताला ने हमारी इस इबादत को कबूल किया है। कौन जवाब देंगे? सिर्फ रेहान हाथ उठा रहे हैं बस, और सब लोग सो रहे हैं,
अरे क्या कर रहे हो भाई, जागो जागो, सुबह हुई, अभी चाय पीनी है ना। घर में सबको बता दो, जहां जहां पे आप लोग हो, अपने अब्बू से अपने अम्मी से, मैम क्लास कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, क्लास के बाद हमको कड़क चाय चाहिए, कड़क साथ, कड़क चाय चाहिए कि नहीं चाहिए? साथ माइक खोलो, साथ कड़क चाय चाहिए आपको? थोड़ा थोड़ा पीता हूँ कभी कभी। थोड़ा थोड़ा पीते तो पी लीजिए ना, अभी ऑर्डर दे दीजिए, घर में ऑर्डर दे दीजिए कि भाई बहुत अहम क्लास चल रही है हमारी और क्लास के बाद हमको चाय चाहिए चाहिए। अच्छा चलो, साथ आपका माइक मैंने खोल दिया है, तो आप ये बताओ कि इबादत जो हम करते हैं उसके अंदर कौन सी कंडीशन पाई जानी चाहिए, तो वो अल्लाह ताला हमारी इबादत कबूल करेगा? हमें दिल से इबादत करना चाहिए। दिल से, और बताओ? और किसी की नहीं। तो काम आप जो करेंगे, और कौन बताएंगे, और कौन कौन पार्टिसिपेट करेंगे? उन्होंने बताया है अनस ने कि दिल से करेंगे, अल्लाह ताला के लिए करेंगे, यानी वो काम किसी को किसी और के लिए नहीं करेंगे, ना वो अब्बू के लिए करेंगे, ना अम्मी के लिए करेंगे, ना मैनेजर के लिए करेंगे, ना शेख साहब के लिए करेंगे, ना किसी और के लिए करेंगे, बल्कि आप किसके लिए करेंगे? अल्लाह ताला के लिए करेंगे। दूसरी एक कंडीशन और जो पाई जानी चाहिए, देखें मैं आप सारे लोगों से यही कहना चाहूंगा कि मैंने चैट में वो डाल दिया है, क्या कहते हैं उसको, लिंक पूरा डाला हुआ है, उसमें अगर आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि हम सर्टिफिकेट आप तक आसानी पहुंचा सकें आपके ईमेल पे। तो आप अपने अब्बू से कहें कि हमारा फॉर्म जो भर दें, और इसके अंदर एक ग्रुप है उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, चैट में मैंने डाला हुआ है लिंक, और ये आईडी है मेरी और दारुल खैर फाउंडेशन का, इसके अंदर यूट्यूब पड़ा हुआ है, तो आप लोग उसको सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है, ताकि इसी के जरिए से प्रोग्राम होगा और इसी के जरिए से रिजल्ट भी आप लोगों तक पहुंचेगा। तो ये काम आप लोग कर लीजिएगा, अभी उसको कॉपी करके रख लीजिए, फिर बाद में कर लीजिएगा। तो एक बात तो असाद ने बता दी है कि जो भी हम एक कंडीशन ये है कि जो भी हम इबादत करें वो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए करें, ना अब्बू को खुश करने के लिए, ना अम्मी को खुश करने के लिए, ना मुदीर को खुश करने के लिए। दूसरी इबादत क्या है और दूसरी शर्त क्या है, कौन बताएंगे दूसरी शर्त? बताओ भाई, बच्चों बच्चियां क्या कर रहे हैं आप लोग? अब्दुल्ला खान बताना चाहते हैं, और बताओ कहाँ है सब? चलो उमैमा काजी से पूछ लो, उमैमा दूसरे अल्लाह और रसूल ने जो तरीका बताया है उस पे चले गए। एक्सेलेंट जवाब है उमैमा का। उमैमा ने कहा पहले शर्त को वो मानती हैं कि वो हम जो भी इबादत करेंगे अल्लाह ताला के लिए करेंगे, किसी को दिखावे के लिए नहीं करेंगे, हम नमाज इसलिए नहीं पढ़ेंगे कि सब बोलेंगे अरे उमैमा तो बड़ी नमाजी है, उमैमा तो पंचवक्ता नमाज पढ़ती है, उमैमा तो ऐसी है, नहीं, हम इसलिए करेंगे कि वो अल्लाह ताला के लिए करेंगे। दूसरी शर्त ये है कि वो काम हमारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर होगा, वो ऐसा नहीं कि हमारी मर्जी नहीं कि जो यार चलो ये कर लेते हैं। अभी कोई शख्स आए और बोले कि फजर की नमाज को 2 रकात पढ़ा जाए, 3 रकात पढ़ेंगे, तो कोई मानेगा? नहीं मानेगा। क्या बोलेंगे, पागल हो गए मौलाना आप, 2 ही है? तो बोलेंगे नहीं, अभी तो बुराई बहुत ज्यादा हो गई है, लोग बड़े ज्यादा मशगूल रहते हैं, इबादत नहीं करते हैं, 1 रकात पढ़ा लो, आखिर उन सूरह फातिहा तो पढ़ना है, सुभान रब्बी अज़ीम तो पढ़नी है, सुभान रब्बी आला, तो क्या बुराई क्या है? बोलेंगे क्या हरज है? तो आप क्या बोलोगे? बोलो, आप बोलोगे कि हरज ये है कि आप पगला गए हैं, आपका दिमाग नहीं काम कर रहा है मौलाना, अभी फजर की नमाज 2 ही रकात है ना, 2 ही पढ़ेंगे ना, आप 3 कैसे कहते हो? अब मौलाना ज्यादा कुछ बोलेंगे तो आपका माथा गर्म हो जाएगा, तो आप पिटाई भी कर देंगे उनकी, मौलाना पागल हो गया, इसको हटाओ यहाँ से। तो ये सब क्या है, शरीयत में जितनी भी चीज अल्लाह के रसूल ने बतला दी है उतना ही है, उसमें आप ना कम कर सकते हो ना ज्यादा कर सकते हो। तो इबादत जो हमारी होगी, पहली कंडीशन ये है कि वो इबादत आप अल्लाह ताला के लिए कर रहे हो, दूसरी कंडीशन ये है कि वो इबादत आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर कर रहे हैं। ये दोनों चीजें बड़ी अहम हैं, ये दोनों चीजें क्या हैं, बड़ी अहम है और इसका ख्याल रखना चाहिए। अच्छा चलें, ये हो गया, अल्लाह कहा कि है कि हम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें, रसूलुल्लाह कहा कि है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर अमल करें। अच्छा, ये एक सवाल बड़ा अहम आने जा रहा है, एक सवाल बड़ा अहम आने जा रहा है, आप लोग उसको गौर से सुनिए।
अल्लाह और उसके रसूल का हम जान गए। अल्लाह कहा किए है कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें, उसके साथ किसी को शरीक को साझी ना ठहराए। रसूलुल्लाह सल्लम कहा किए है कि हम माने कि अल्लाह के रसूल सल्लम है, वो आखिरी नबी है, उनके बाद कोई नबी नहीं आने वाला है, और उनके बताए हुए तरीके के ऊपर अमल भी करें। ऐसा नहीं कि खाली यहाँ जबान से मान लिया, जबान से मान लिया, उनकी बात को नहीं मानते, जबान से भी मानो और दिल से भी मानो। चलो एक सवाल जो आने जा रहा है वो है कि अल्लाह और उसके रसूल के हक के बाद सबसे बड़ा हक किसका? समझ रहे हो लोग मेरी बात को? अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बड़ा हक दुनिया के अंदर किसका है? मैं नए नए हाथ देखना चाहता हूं, जो हाथ उठने से पुराने हाथ है, नए हाथ नहीं उठ रहे भाई, आप लोग हाथ उठाइए। यहाँ पे एक शुमैल, शुमैल खान साहब है। खान साहब अस्सलाम वालेकुम, मतलब माइक बोलिए जी। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आपका सुनाइए। कहाँ से हैं आप? मुंबरा, मुंबई। अरे यार जबरदस्त। आप ये बताइए खान साहब कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक के बाद सबसे बड़ा हक किसका है इंसान के ऊपर? माँ का। ओहो जबरदस्त जवाब है आपका, यानी उसके बाद जो सबसे बड़ा हक है वो मतलब माँ और बाप दोनों का है, लेकिन अब माँ और बाप में सबसे ज्यादा बड़ा हक किसका है? माँ का है। माँ का। आप बता सकते हैं कि माँ का हक क्यों ज्यादा है, बाप का हक उतना क्यों नहीं है, माँ का हक ज्यादा क्यों है? क्यों बताओ, ट्राई करो, ट्राई करो, शाबाश। बहुत सही, बहुत सही है, शाबाश। शुमैल आपका जवाब सही है कि अल्लाह और उसके रसूल के बाद जो सबसे ज्यादा हक किसका? वालदैन का हक, यानी माता और पिता का है, माँ और बाप का है। अब उन माँ और बाप में आप जब जाएंगे कि किसका हक ज्यादा है, तो माँ का हक ज्यादा है, क्योंकि एक बार एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने कहा कि अय्युन्नास अहब्बु बिहुस्नि सोहबती या रसूलल्लाह, कि अल्लाह के रसूल मेरे हुस्न सुलूक का सबसे ज्यादा हकदार कौन है? बच्चों मेरी बात को सुनो, बहुत अहम है। अच्छा शुमैल आप ये बताइए, माइक खोलिए, शुमैल माइक खोलिए। शुमैल आपने कहा है कि माँ का ज्यादा हक है, तो अपनी अम्मी की बात मानते कि नहीं मानते आप? मानता हूँ। पूरा पूरा कि थोड़ा थोड़ा? पूरा। कितना परसेंट मानते हो? 90%, 95%, 80%? 100। आए शाबाश, 100% है, बहुत अच्छे। तो शुमैल ने कहा कि वो अपने अम्मी की सारी बातें मानते हैं, तो इसलिए मैं कहूंगा जितने बच्चे यहाँ पे हैं सारे बच्चे शुमैल की तरह से हो जाइए। आपके अम्मी कहें बैठो, आप बैठ जाओ। आपके अम्मी कहें उठे हो, तो आप उठ जाओ। आपके अम्मी बोले चले वजू बनाए, नमाज पढ़े, सीधा नहीं हम तो पबजी खेल रहे हैं, तो हम गेम खेल रहे हैं। अच्छा पबजी उबजी मत खेलना आप लोग, पबजी कौन कौन खेलते हैं? हाथ उठाओ, इनाम देना है मुझे उन्हें। पबजी कौन कौन खेलते हैं, कौन कौन खेलते हैं पबजी गेम? नहीं माशाल्लाह हमारे बच्चे नहीं खेलते पबजी गेम, बहुत अच्छे। ओ शेख अदनान वसी, आप पबजी खेलते हो क्या? हाँ माइक खोलो, माइक खोलो, माइक खोलो जरा। नहीं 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 ना खेलते। देखो पबजी गेम नहीं खेलना बेटा, पबजी गेम बिल्कुल नहीं खेलना, कोई भी गेम के करीब नहीं जाओ, क्योंकि उसमें बहुत मसला है। आपकी नजर कमजोर हो जाएगी, आपका टाइम जाया हो जाएगा, आपके दिमाग के ऊपर असर पड़ेगा। अभी आपकी दिमाग है तो बहुत फ्रेश रखो। गेम खेलना है तो फुटबॉल खेलो, वॉलीबॉल खेलो, क्रिकेट खेलो, ये सब खेलो। इलेक्ट्रॉनिक गेम नहीं खेलना, उससे आपकी दिमाग क्या हो जाएगी, थक जाएगी और आपका थोड़ा सा मसला हो जाएगा, इसलिए पबजी गेम नहीं खेलना। चलो शाबाश। तो सवाल ये था कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे ज्यादा हकदार कौन है, तो सबसे बड़ा हक किसका है? वालदैन का, यानी पेरेंट्स का है। अब मैं आपके सामने सूरह इसरा आयत नंबर 23, आप लोग लिख ले, सूरह इसरा
आयत नंबर 23 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वकदा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैन इहसाना इम्मा यबलुगन इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। देखो इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कई बातें बतलाई, ठीक है। अभी जो आप लोग ऊपर पढ़ते हुए आए हो कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करें, सारे अंबिया जो आए नबी आए उनकी यही दावत थी। और हमने ये भी सुना अभी कि अल्लाह तबारक व तआला का क्या हक है बंदों के ऊपर, वो यही है कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक और साझी ना ठहराएं। तो यहाँ भी सूरह इसरा आयत नंबर 23 के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला यही बयान फरमा रहे हैं वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह कि तेरे रब ने फैसला कर दिया है कि तुम लोग किसी की इबादत ना करो मगर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की, यानी इबादत सिर्फ अल्लाह ताला की करनी है। सजदा अल्लाह ताला के लिए, रुकू अल्लाह ताला के लिए, क़याम अल्लाह ताला के लिए, तवाफ अल्लाह ताला के लिए, दुआएं अल्लाह ताला से मांगनी है आपको, नजरों नियाज अल्लाह तबारक ताला के लिए, सब कुछ अल्लाह ताला के लिए, गैर अल्लाह के लिए कुछ भी नहीं। क्यों? वो हमारे और आपके जैसा है भाई, वो क्या कर सकता है? एक इंसान दुनिया में कुछ भी नहीं कर सकता, इसलिए अपनी जिंदगी में कभी किसी इंसान से डरना नहीं। आप लोग शेर बनो, शेर आप लोग अपने ऐसे जो जबड़ा आपका है ये पंजा, उसको ऐसे करके रखो, कोई आपको डराए तो आप उसको, हम बोलो हम तुमको फाड़ देंगे। हम अपने अल्लाह ताला से डरते हैं, हम किसी गैरुल्लाह से नहीं डरते हैं, ठीक है। सब लोग किसी भी इंसान से डरने का नहीं, आप लोगों को सिर्फ अल्लाह ताला से डरना है बस। तो बहरहाल अल्लाह ताला की इबादत करें और वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैन इहसाना। देखो अल्लाह ताला ने कहा कि मेरी इबादत करो और वालदैन के साथ एहसान करो, यानी उनके साथ अच्छे से बर्ताव करो। वो आपको कहें खाना खा लो तो खाना खा लिया करो, ये नहीं कहोगे हमको बर्गर चाहिए, ठीक है। वो कहे खाना खाओ तो खाना खा लो, वो नहीं, ये नहीं बोलोगे अच्छा अच्छा मैं गेम खेल रहा हूँ, गेम खेल के आता हूँ अम्मा, नहीं, अम्मी ने कहा है फौरन वो काम करना है, अब्बू ने कहा है फौरन वो काम करना है। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारे पास उनमें से कोई एक हो या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाए, जैसे मिसाल के तौर पर आप छोटे थे तो आपके माँ बाप की उम्र क्या थी, कम थी, अभी आप बड़े हो रहे हैं तो आपके माँ बाप की उम्र ज्यादा हो रही है, तो आप जब जवान हो जाओगे तो आपके माँ बाप बूढ़े हो जाएंगे, तो अभी वो आपकी परवरिश कर रहे हैं, आपके लिए सारा सामान ला करके दे रहे हैं, आपकी जरूरियात को पूरा कर रहे हैं, तो जब आप बड़े हो जाएंगे और जब वो बुजुर्ग हो जाएंगे तो फिर आपकी जरूरत पड़ेगी उन्हें, अब क्या करना उनके साथ, घर से निकाल देना नहीं, मारना पीटना नहीं, चीखना उनके ऊपर क्या करते बाबा तुमको पता नहीं चुप रहो, ऐसा नहीं कहने का, बल्कि बाबा जो जो पूछे उसे बताना। बाबा ने आपसे पूछा कि बेटा ये क्या है, अगर बोलेंगे पानी है, फिर पूछेंगे बेटा ये क्या है, तो आप बोलो पानी है, फिर पूछेंगे अच्छा ये क्या है, कुछ देर के बाद तो आप बोलो पानी है। अगर वो 10 बार पूछेंगे तो 10 बार बोल देना कि बाबा ये पानी है, ये नहीं बोल देना क्या पानी पानी लगा रखे हो, समझ नहीं आते, चुप हो जाओ, क्या उसके पीछे पड़े हो आप, ऐसा नहीं बोलना। क्योंकि आप जब छोटे थे और आपके अब्बू जब बड़े थे तो आपने कई दफा एक ही चीज पूछा था कि अम्मी ये क्या है, अब्बू ये क्या है, अम्मी ये क्या है, अम्मी और अब्बू ने सारी चीजें आपको बार बार बड़े प्यार से बतलाई थी, खुश भी होते थे कि मेरा बेटा बार बार पूछ रहा है, और वो दूसरों से बात करते थे तो कहते कि मेरा बेटा सवाल बड़ा करता है, तो अब जब वो सवाल कर रहे हैं आपसे तो उनका जवाब दीजिएगा, ठीक है, उनका आप जवाब दीजिएगा, उनके ऊपर खफा नहीं होइएगा। तो जब वो दोनों या दोनों में से कोई ये बूढ़े हो जाएं तो उनको उफ तक नहीं कहना, उफ ओ उफ, थोड़ी सी तकलीफ आपको, उफ ओ कितनी गर्मी है, ये भी नहीं कहना कोई भी, ओफ ओ क्या अब्बू आपको समझ नहीं, तो खामोश रहे ना, उफ तक भी नहीं कहना, उफ मामूली चीज पे निकल जाती उफ, तो उफ तक नहीं कहना। वला तक़ुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा, उनको डांटना नहीं, उनको डपटना नहीं, उनको झिड़क नहीं देना, उनके सामने ऊंची आवाज में नहीं बात करना। आप बहुत बड़ी कंपनी के मालिक हो गए हैं लेकिन आपके अब्बू आपके अब्बू हैं, तो अपने अब्बू के पास आना तो बहुत अदब एहतराम से आना, उनके सामने बोलना नहीं, उनकी इजाजत लेकर के फिर बोलना। आजकल के बच्चे बड़े अजीब हैं, अपने अब्बू को अब्बू नहीं समझते हैं, अम्मी को अम्मी नहीं समझते हैं, मार पीट लड़ाई झगड़ा शोर शराबा गलत बात है,
ऐसे बच्चों को ना अल्लाह ताला पसंद करते हैं ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद करते हैं। अगर आप चाहते हो कि आपको अल्लाह ताला पसंद करें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद करें तो आप उनकी तालीमात के ऊपर अमल करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि उनको उफ तक नहीं कहना, उनको डांटना डपटना नहीं, और हाँ जब भी उनसे बात करना, जब भी उनसे बात करना अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बात करना, माँ बाप के सामने बैठ जाना, जब वो बड़े हो, जब बुजुर्ग हो जाएं और जब आप बड़े हो जाओ तो जाकर के उनके कदमों के पास बैठ जाना, पकड़ लेना उनका हाथ, पकड़ लेना उनका हाथ, चूम लेना और उनसे मोहब्बत करना, उनकी बातें सुनना, खूब सुनना। जब माँ बाप बुजुर्ग हो जाएंगे तो फिर वो आपकी जरूरत पड़ेगी उन्हें, उनके पास जाना, उनके पास बैठना, उनकी बात सुनना, उनसे पुरानी पुरानी बातें, अच्छा तो कैसे था, हम लोग छोटे थे तो कैसे थे, वैसे थे, तो उनसे ये सब बातें सुनोगे तो आपके अब्बू और अम्मी दोनों का दिल बड़ा बहला रहेगा। ठीक है, तो कभी भी अपने अब्बू और अम्मी से नजरें चुरा के भागना नहीं, कभी भी, हमेशा उनके पास बैठना, उनकी बातें सुनना, सब कुछ करना। ठीक है शबाब, तो जैसा कि अभी कौन भाई को ये खान साहब थे वो कह रहे थे कि माँ, तो मैंने बताया कि एक सहाबी हैं अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला से मजलिस मरवी है, कहते हैं कि एक आदमी अल्लाह के रसूल के पास आया और उसने कहा कि या रसूल अल्लाह मन अहक्कुन नास बिहुस्नि सुहबति, कि मेरे हुस्न सुलूक का सबसे ज्यादा हकदार कौन है, तो फरमाया उम्मत उम्मत उम्मत। तीन बार उन्होंने कहा कि फरमाया तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ। चौथी बार में कहा कौन, तो बोले तुम्हारा बाप। क्यों, मैं यहीं पर अपनी बात को खत्म करूंगा, क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा और माँ का मकाम और मर्तबा ज्यादा क्यों है। लेकिन बच्चे माँ को कम समझते हैं, बाप को ज्यादा समझते हैं, क्योंकि बाप के पास पैसा है, खिलौना तो वही लेकर के आएंगे, ईदी तो वही देंगे, कपड़े तो अब्बू ही लेकर के आते हैं, अम्मी तो लेकर के नहीं आती बेचारी, इसलिए सब बच्चे अम्मी को खातिर में नहीं लाते हैं, गलत बात है। आज से आप लोग अम्मी की कदर करो, अम्मी जो बोले वही करो। क्यों, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तीन बार हक ज्यादा है। तीन बार क्या है, हक है माँ का, तो जब तीन बार माँ का हक है तो भाई माँ का तो अदब एहतराम करो ना। आपकी मैं देखता हूँ बहुत सारे घरों में बेचारी परेशान है, सुबह उठ करके नाश्ता बनाया और नहला दिया, बच्चे को तैयार किया, अब बच्चा खाने नहीं खा रहा है, खा लो बाबू नहीं खाएंगे, गुस्सा है, दूध नहीं पी रहे हैं, पटक के भाग रहे हैं, सलाम नहीं करके जा रहे हैं। आप जब घर से निकलो तो अपनी मम्मा के पास जाओ, जा करके अपने मम्मा से सलाम करो, उनको उनके चेहरे का बोसा दे दो, यहाँ पे किस कर लिया करो अपनी मम्मी को, उनसे उनके गले से लग जाया करो, फिर जाया करो। स्कूल से आने के बाद में बैग रखने के बाद अपने अम्मी से हाथ मिलाओ, जा करके अम्मी को सलाम करो, सलाम करने के बाद अम्मी का किस कर लो, बैठो उनके पास, उनकी गोद में बैठ जाओ, बोलो कि तो बोलो कि अम्मी आपका बेटा थक के आया है, तो मम्मी को खुशी होगी। ऐसे नहीं कि फेंक दिया और भाग गए और झड़प दिया, मम्मी को समझ ही नहीं रहे, गलत बात है। देखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर आप मोहब्बत करते हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों से भी मोहब्बत करो। अल्लाह के रसूल से बातें किस मोहब्बत करेंगे, अल्लाह के रसूल से बातों से मोहब्बत करने का मतलब जो कुछ बता गए हैं उसको अमल करो। वो सहाबी अल्लाह के रसूल के पास आया और पूछ रहे हैं कि मेरे हुस्न सुलूक का सबसे ज्यादा हकदार कौन है, तो अल्लाह के रसूल कह रहे हैं तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ। तीन बार कह रहे हैं तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ, चौथे बार में कह रहे हैं तुम्हारे बाप। तो माँ का मकाम और मर्तबा ज्यादा है, माँ का अदब एहतराम लोग ज्यादा कह रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अब्बू को ना माने, अब्बू को भी माने भाई, हम आपसे नहीं कह रहे खाली अम्मी अम्मी को मानना अब्बू को नहीं मानना, अब्बू भी बाहर का काम करते हैं अम्मी घर का काम। मतलब ये है कि आप अपने घर में अपने वालिदैन की इज्जत करें। और एक चीज मैं आपको और बताता चलूं कि अगर आप अपने घर में अपने वालिदैन की इज्जत करेंगे तो फिर जब आप बड़े होंगे तो आपके बच्चे आपकी इज्जत करेंगे। तो क्या आप ये नहीं चाहते कि आपके बच्चे आपकी इज्जत करें? यकीनन हर कोई चाहता है कि उसके बच्चे उसकी इज्जत करें। और ये इज्जत आपको जब मिलेगी, जब आप यहाँ पे अपने माँ बाप की इज्जत करेंगे तब। तो अब यहीं से अपनी बात को खत्म करते हैं और इंशाअल्लाह अगले हफ्ते इंशाअल्लाह यानी अगले हफ्ते मतलब वेडनेसडे को हम शुरू करेंगे तौहीद की किस्में। तौहीद क्या है, उसकी कितनी किस्में हैं, तौहीद की अहमियत इतनी ज्यादा क्यों है, तौहीद किसके अपोजिट में है, और जो तौहीद के अपोजिट में वो कितना खतरनाक है और उससे हमें क्यों बचना चाहिए, वो सारी बातें इंशाअल्लाह मुख्तसरन आएंगी। और हम कोशिश करेंगे कि हम जल्दी इस किताब को खत्म कर ले जाएं,
ताकि आप लोगों का एग्जाम करा सके। और मैं आप लोगों को एक बात और बता रहा था, जरूरी नहीं है कि जो बच्चे अभी नहीं आए हैं वो नहीं ज्वाइन कर सकते, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपके दोस्त अहबाब जो उनको भी लेकर के आइए, ज्वाइन कराइए, क्योंकि जो हम पीछे किताब डाल देंगे आपको, जब हम किताब आपको दे देंगे तो किताब आप पढ़ सकते हैं और उससे एग्जाम दे सकते हैं। तो जो क्लासेस आपके मिस हो गए हैं वो इंशाल्लाह किताब में आपको मिल जाएंगे और उससे आप एग्जाम दे लेंगे। तो इंशाल्लाह फिर अगले हफ्ते ने वेडनेसडे को 7:30 बजे इंडियन टाइम से, सऊदी टाइम 5 बजे से हम फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। और चैट में हमने वो डाल दिया हुआ है, क्या कहते हैं उसको, पूरे लिंक डाला हुआ है, आप लोग उस पे जा करके उसको कॉपी कर लीजिए। और जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है रजिस्ट्रेशन कर लें, और उसके अंदर दारुल खैर फाउंडेशन का यूट्यूब चैनल है उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब रिजल्ट आएगा इंशाल्लाह या इस तरह के प्रोग्राम आप लोग उसके ऊपर देख सकेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब यहीं से हाँ कुछ सवाल पूछ रहे हैं जी, साथ ले आकर पूछो बेटो, माइक खोलिए। सलाम रहमतुल्लाह बरकात जी। मेरा सवाल ये था कि हम बिना रजिस्ट्रेशन की क्लास अटेंड नहीं कर सकते? कौन सा? बिना रजिस्ट्रेशन की क्लास अटेंड नहीं कर सकते? नहीं, कर लेना, देखें बगैर रजिस्ट्रेशन के आप गाड़ी चला सकते हैं, मुश्किल नहीं है, लेकिन मरूर वाला अगर आपको पकड़ेगा तो फाइन मार देगा। तो आप क्यों नहीं, आप जब क्लास कर ही रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन करने में कितना लगता है आपको, क्या लगता है? आपसे पैसा तो मांग नहीं रहा हूँ जी, आपको लिंक पे जाना है और जो कुछ मालूम है कर दीजिए। तो आप क्यों भाग रहे हैं रजिस्ट्रेशन करने से? साथ ले आकर साहब। नहीं भाग नहीं, जिस सवाल कर रहे थे। नहीं नहीं, आप यकीनन कर सकते हैं, लेकिन जब रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो गोया कि आप प्रबल दावेदार हो गए इस एग्जाम में आने के लिए। और जब रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो उसके जरिए से जो भी सर्टिफिकेट वगैरह हम आप तक आसानी पहुंचा देंगे, और रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे तो वही होगा, पुलिस वाला पकड़ेगा तो फाइन मार देगा। फाइन वाइन देना तो अच्छी बात है नहीं, समझ रहे हो ना, वैसे भी आजकल महामारी चल रहा है। हाँ सुरेन साहब फरमाइए। एक सवाल था कि हम कैसे समझे हमारा रजिस्ट्रेशन हो चुका है? हाँ, आप लिंक पे जाएंगे तो पता चल जाएगा ना, वो आपको दे देगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है, मुश्किल नहीं है। आप लिंक पे कर चुके होंगे तो दे देगा कि वो सक्सेसफुली रजिस्टर्ड कंप्लीटेड। ठीक है महाराष्ट्र अकोला से। अकोला से हैं आप? जी हाँ। बहुत अच्छा, शाबाश। हाँ उमैमा काजी बोलो। मैंने पहली बार ये क्लास अटेंड किया है, तो मेरे को रजिस्टर कराना है, क्या करूँ? देखो बेटा, मैंने चैट में डाल दिया हुआ है, चैट जो आपके मोबाइल में 3 नुक्ता रखा उसमें देखेंगे तो चैट होगा, उस चैट में मैंने डाल दिया है, फिर दोबारा मैं डाल देता हूँ, आप लोग उसको रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। ठीक है, उसमें लिंक है, लिंक पे जाकर के आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। ठीक है, आप लोग उस पर रजिस्टर कर सकते जाकर के, और अगर नहीं भी हुआ है तो आप लोग आते रहे, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा आपका, कोई मसला नहीं है, क्लास आप लोग मिस ना करें। ठीक है काजी, कहाँ से हो आप? महाराष्ट्र, मुंबई। काजी लोग वहीं पे है महाराष्ट्र में, शाबाश। तो ठीक है, चले आप लोग चाय शाय पिए, मेरे ख्याल से चाय वाय बनकर तो तैयार है। जी जी, साथ साथ फरमाए। साथ साथ माइक खोल लीजिए आप जी। चैट में आप जो बोल रहे हैं लिंक भेजेंगे, वो नहीं है चैट में। अभी डाला हूँ मैं, अभी डाल दिया हमने, वो व्हाट्सएप पे। हाँ आ गया बेटा, आ गया। आप लोग ले लीजिए उसको कॉपी कर लीजिए। जज़ाक अल्लाह खैर। वो या कया साद अना उहिब्बुक फिल्लाह या साद, आई लव यू। हाँ अब्दुल्ला सुदेश बोलो, माइक खोल लीजिए सुदेश साहब। माशाल्लाह यहाँ सुदेश भी हैं, शुरैम भी हैं, जबरदस्त क्लास है। सुदेश शुरैम मक्का में भी हैं। वालेकुम सलाम। रजिस्ट्रेशन कैसा करना है? क्या हुआ सुदेश साहब?
रजिस्ट्रेशन मेरा हो गया सर। सुदेश साहब मैंने चैट में डाल दिया है, आप लिंक लेकर के और रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। ठीक है। और उसमें ज्वाइन ग्रुप भी है तो आप ज्वाइन कर लीजिए व्हाट्सएप का, तो उसपे भी जाकर के आप अपनी बात कर सकते हैं जी। ठीक है, ठीक है जी। ठीक है, जाइए आप लोग चाय वाय पीजिए, खाने का भी हो गया तो बिरयानी खा लीजिएगा, जहाँ जो चीज भी बना है वहां पे, मतलब घर पे ये नहीं करना कि हम बिरयानी खाएंगे आज, हम भी जो देंगे खा लेना। ठीक है, और फिर इंशाल्लाह बुधवार को यानी वेडनेसडे को मिलते हैं इंडियन टाइम 7:30 बजे से और सऊदी टाइम 5 बजे से मिलते हैं इंशाल्लाह। फिर हम लोग शुरू करेंगे तौहीद की बात, तौहीद रुबियत उलूहियत अस्मा सिफात, शिर्क, शिर्क अकबर, शिर्क असगर, कौन सा शिर्क ज्यादा खतरनाक है, अल्लाह ताला कहाँ है, और तौहीद की फजीलतें कितनी ज्यादा है, वो सब इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह का मफहूम क्या है, उसकी शर्तें कितनी है, कंडीशन क्या, वो लोग हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे ताकि आप लोग इसको खत्म करें, उसके बाद हम लोग एग्जाम देंगे आपस। और आप लोग अगले हफ्ते आइएगा तो हर बंदा अपने साथ दो दो तीन तीन दोस्त लेकर के आए। ठीक है शबाब, चलो जाओ फिर माजल्ला। साद इब्राहिम आपके पास छोटे भाई, उनको भी खिला देना, चाय पिला देना। सलाम अलैकुम।